हेलो दोस्तों, देखिए मैं इधर पे भी आके हूँ काम करने के लिए। ये गाड़ी का काम करना है। इसमें जो है डैशबोर्ड से कुछ साउंड आ रहा है, वो अलग टाइप का कुछ साउंड आ रहा है। वो अभी कस्टमर आएगा, उसके बाद चेक करके फिर मैं वीडियो बना के अपलोड करता हूँ। दोस्तों मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, एसएस कार केयर। हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एसएस कार केयर। दोस्तों ये स्कॉर्पियो है। स्कॉर्पियो में जो प्रॉब्लम हो रही है ना, वो स्टार्ट करने पे कुछ साउंड आता है इधर से। जैसा कि मैं आपको दिखाता हूँ अभी, आप सुन सकते हैं ये घट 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 आवाज़ आ रही है डैशबोर्ड के अंदर से। अभी मैं आपको जो दिखाता हूँ क्या चीज़ का प्रॉब्लम है ये। तो मैं इधर पे काम करने आ गया हूँ। अभी देखिए ये साउंड इधर से आ रहा है, इसे पकड़ने पे ये बंद हो जाता है। अभी देखिए ये साउंड, ये जो है इसका लूज़ है। इसे पूरा खोल के मैं फिक्स करता हूँ। अभी ये मैं पूरा डैशबोर्ड खोल के इसके बाद फिर मैं देखता हूँ कि ये साउंड जाता है कि नहीं। हेलो दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये मैंने पूरा खोल दिया। जो स्कॉर्पियो में आवाज़ आ रही थी ना घटर घटर करके डैशबोर्ड के अंदर से, अभी मैं गाड़ी स्टार्ट करता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों, जैसा आवाज़ आ रही है, हम लोगों को लगा उधर से कूलर का जिसमें ब्लोअर बैठता है वो हिस्से से आवाज़ आ रही, बट ये उधर से आवाज़ नहीं आ रही, ये हॉट के इधर से आ रही है आवाज़। देखिए ये आवाज़ बंद होगी, छोड़ते के साथ फिर आवाज़ आना स्टार्ट हो गया। दोस्तों इसकी ये पत्ती आती है जो कि हॉट को पकड़ के रखता है। देखिए ये उतर गया इधर पे, एक इधर पे आता है, दो आती है। ये साउंड दोस्तों ये हॉट के वजह से आ रहा था, जो कि मैंने पूरा खोल के अभी मैं फिर ये प्रॉब्लम सॉल्व करके फिर से मैं पूरा फिट करके दिखाता हूँ, फिर ये साउंड आना बंद हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को एसएस कार केयर को सब्सक्राइब करें, साथ में लाइक भी करें। और भी कोई प्रॉब्लम है आप लोगों को या किसी टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, अभी मैंने पूरा फिट कर दिया हूँ और आवाज़ सुनेंगे आप। देखिए आपको किसी भी प्रकार का कुछ भी साउंड नहीं है। तो ये हॉट का प्रॉब्लम था, जो उसके आजू बाजू क्लिप आती है और फोम आता है वो सड़ गया था पूरा, इसकी वजह से वो साउंड आ रही थी। अभी कुछ भी नहीं, एकदम स्मूथ है अंदर। दोस्तों और किसी टॉपिक पे आप लोगों को वीडियो चाहिए या कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट में कर सकते हैं।